एक बच्ची है 14-15 साल दी है, उन्हें प्यार ना भी समझाया जा सकता सीगा। उन्हें फ्रॉक पाई है, गोडियां हेठ आती है फ्रॉक, उस तो नीचे पजामी पाई है, अद्धी लत्त की जे, उस तो बाद तुहानू इन्नी जी लत्त दिख रही है, तो अज जिथे असी दुनिया कित्थे पहुँच गई है, और तुसी इहो जिहियां गल्लां करो कि लत्तां टंकियां होई सी, ये जो अपने आप में स्पष्टीकरण दे के इस गल वल कीता जांदा, ये बहुत बहुत ही होर भी गलत गल है। दरबार साहब जानते हैं सानू डांगा नाल स्वागत हुंदा हैगा, लाइन में चलो भेडा वांग सानू ट्रीट करते, असी रब अपने रब के घर आए हाँ, अपने गुरु के घर आए हाँ, सानू उत्थे प्यार सत्कार मिलना चाहिए, ताड़ा माहौल इहो जिहा होना चाहिए, तुसी रब के नाम में जुड़ जाओ। इहो जिहियां गल्लां मैनू दुख दिंदियां क्योंकि असी तां इहो बचपन तो इहो कहि भी असी बड़े आधुनिक धर्म में जन्मे हाँ, साडी सोच उन्नी खुली होनी चाहिए। जो मैनू नहीं पता कि यह बाद दे विच उन्हें गल सेवादार ने कही है, पहली जिहड़ी वीडियो वायरल हुई सी उहदे विच स्कर्ट की कोई गल नहीं सी, उहदे विच सिर्फ एक तिरंगे वाली गल सी, जिहड़ी वह बीबी है उन्हें पहले उन्होंने सेवादार नूं कहा भी क्या बकवास है, अगले ने उन्होंने ऑफेंसिवली लै लिया। शब्दावली तो देखो जिहड़ी आई है उहदी भी गलत हैगी है। दुनिया के मेरे ख्याल कोई ऐसा बंदा या धर्म नहीं है जिहड़ा कि सत्कार नहीं करता, और उत्थे दे जिहड़े अहुदेदार है वह किस तरीके दे नाल गल नूं तोड़ मोड़ के पेश करन दी कोशिश करते पे आ। गल जिहड़ा विवाद सीगा वह विवाद पंजाब और भारत का सीगा, जिहड़ी इन्हां ने बाद च गल बनाती टैटू नूं छड़ता, उस तो बाद गल की बनाती भी लड़की स्कर्ट पा के आई हुई सीगी। जिवें आपां दरबार साहब च जाने किसी गुरुद्वारे जाने, आपां गुरुद्वारा साहब दे विच जाने आपां ते राह दे विच पैरां नूं धोण वास्ते पानी थानी उपर निकल के जाना पैंदा, तद भी बंदा अपनी पजामी नूं अपनी सलवार नूं अपनी पेंट नूं थोड़ा उच्चा कर लैंदा, उन्नी उच्ची उहदी पजामी सीगी, पर उहदा इदां विवाद बनाता भी लत्तां नंगियां सीगियां। जिले महाराणी विक्टोरिया अपने इत्थे दरबार साहब दे विच आई सीगी, उसले इन्हों नूं किसे भी एस जी पी सी दे बंदे नूं, उसले तां अपने प्रकाश सिंह बादल भी नाल सीगे, किसे नूं भी मर्यादा दी ਉਹ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਈ। ਉਸਲੇ ਉਹ ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਨੇ ਦਸਤਾਨੇ ਵੀ ਪਾਏ ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਉਹਨੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੈਟ ਵੀ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਔਰ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਜਰਾਬਾਂ ਵੀ ਪਾਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਔਰ ਉਹਨੇ ਸਕਰਟ ਪਾਈ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਸਕਰਟ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸਕਰਟ ਉਹ ਸਕਰਟ ਸੀਗੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਲੱਤਾਂ ਨੰਗੀਆਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਇਹ ਲੜਕੀ ਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਨੰਗੀਆਂ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਫਲੈਗ ਕਿਉਂ ਲਾਇਆ ਸੀਗਾ? ਪੇਂਟਡ ਸੀ, ਜੇ ਟੈਟੂ ਕਰਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਦੇ? ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਲੋਕ ਫੇਸ 'ਤੇ ਟੈਟੂ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ, ਐਂਡ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵੀ ਮਹਾਰਾਣੀ ਜਦ ਆਈ ਸੀਗੀ ਇਲਿਜ਼ਬੈਥ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਸਕਰਟ ਪਾਈ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਇੱਕ ਲਈ ਵੱਖਰਾ ਰਵੱਈਆ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਉਸੇ ਬੋਲੋ ਕਿ ਸੰਧੂਰ ਲਾਇਆ ਜੇ ਬਿੰਦੀ ਲਾਈ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁੜੀ ਵਿਆਹ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਇੰਨੇ ਸਾਦੇ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਪਾਏ, ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਬੋਲੋ ਕਿ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਨੂੰ? ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਰਿਆਦਾ ਉਹ ਜੀ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਕਿ ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਕਅਪ ਬਿੰਦੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ, ਸਭ ਕੁਛ ਉਤਾਰਨਾ, ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਉਹਨੂੰ ਕਲੈਰਿਟੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਪਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮੂਡ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਨਾ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ ਕਹਿੰਦੀ ਇਹ ਕਿ ਕਿਆ ਤੁਸੀਂ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਟੈਟੂ ਜਿਹੜਾ ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ, ਔਰ ਪੇਂਟਿਡ ਹੈ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਓਗੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਵੱਧ ਰਹੇ ਹੋ? ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸਾਡੀ ਇਹ ਕਿ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਉੱਥੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਧਾਰਮਿਕ ਆਗੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਿਆਸਤ ਖੇਡਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੀ ਪਾਲਿਸੀ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਐਲਿਜ਼ਾਬੈਥ ਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਲਾਈਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ? ਸਿੱਖ ਇਸ਼ੂਜ ਹੈਗੇ ਔਰ ਸੈਂਟਰ ਨੇ ਐਡਰੈਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਨਾ ਬੋਲੋ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾਂਗੇ? ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਨਾ ਬੋਲੋ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾਂਗੇ? ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਭਾਖੜਾ ਡੈਮ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਲੈ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਐਕਸ ਵਾਈ ਐਲ ਦਾ ਲੈ ਲਓ, ਪਾਣੀਆਂ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਲੈ ਲਓ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਸਲੇ ਹੈਗੇ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲਾਂਗੇ? ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰਬੰਧ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋਗੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਬਿਲਕੁਲ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਸਥਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਇੱਕ ਵਿਤਕਰਾ ਪੈਦਾ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਦੇਖਦਾ ਪਿਆ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਵੱਈਆ, ਉਹ ਰਵੱਈਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਖਾਸ ਕਰ
होर किसे प्रति नहीं, हिंदुओं के प्रति जिहड़ा इहदा रवैया जिहड़ा बार बार नफरत वाला रवैया नजर आता पिया। किसी ना बदसलूकी हुई है, किसी 15 साल की बच्ची ना बदसलूकी हुई है, तो कोई सफाई देने का साडा बनता ही नहीं है। सानू सिर्फ यही कहना है कि हाँ साडे विच कोई कमजोरी है, तो जे असी इन्नी हलीमी नाल कहंदे कि हाँ साडे विच कमजोरी है, उस ते कोई कुड़ी बच्ची ते इल्जाम ना लांदे, ना उहदे कपड़िआं दी गल्लां करदे, ना किसी होर चीज़ कर कि हाँ साडे वेलों कमजोरी हुई है, तो गल उत्थे ही खत्म हो जाती। जे मैं अपने मूँह दे उत्ते खालसे दे झंडे दा टैटू खणवा के या पेंट करवा के किसी मंदिर दे विच जावां, ते उस तो बाद उत्थे जो माहौल बनेगा ते उहनूं फिर की पुट दित्ती जाऊगी। और बहुत सारे हिंदू लीडर इको ही गल कह रहे हैं कि यह हिंदुस्तान हिंदुआं दा स्थान है, उहनां ते कोई कार्रवाई नहीं, कोई उहनां ते कोई गल ही नहीं करदा। सानूं भी फील हुंदा, सानूं भी फील हुंदा कि असीं तां इत्थे किराए दे मकान ते रह रहे हां। एक लोगों के मन पढ़ता फिरदा बाबा चंगे रुपये छाप रहा, भरा बाहर उत्ते स्टैंड का ठेका ले बैठे, उहने उत्ते धर्म का ठेका ले लिया, वह कहता कहता मैनू दे दो मिनट, यह कहता मैं सारा हिंदुआं दा स्थान बना दूंगा। बाकी जे तुसी कहो कि श्रोमणी कमेटी का काम सिर्फ गुरुद्वारियां दा प्रबंध है, तो मेरी बेनती है एक किताब पढ़ लो जिहड़ा श्रोमणी कमेटी का 50 साल इतिहास है। प्री पार्टीशन वेले सिखां ने की करना है, की फैसले ने, वो सारे श्रोमणी कमेटी के जनरल हाउस विच होए। सत श्री अकाल, तुसी वेख रहे हो रोजाना स्पोक्समैन, मैं नवजोत सिंह धालीवाल दी स्पोक्समैन डिबेट च सारिआं दा स्वागत है। अज गलबात उस विशे नूं लैके करांगे जिहड़ा काफ़ी सुरखियां दे विच है और उसनों लैके काफ़ी चर्चा हो रही है। एक विंग ट्रोलिंग ते लग्या होया है, तो उस तो बाद वो मैटर ट्रेंड कर रहा है, उस दे की आस्पेक्ट्स ने और इस तो बाद सिख आइडेंटिटी ते किदां दा क्राइसिस है पंजाब इंडिया, इहनू क्यों वर्सिस दी नज़र नाल देखा जा रहा है, कि ये सारा कुछ प्लैंड सी और जा फिर ये कुदरती तौर दे उत्ते वापरिया, कि जिहड़े वो शब्द बोले गए उन्हां दे विच कोई गलती सी जां फिर जिहड़े कपड़िआं नूं लैके रोक टोक की गई है वह जायज़ जां नजायज़, ये सारे आस्पैक्ट तो अज्ज असीं इक जिहड़ी चर्चा मुनाकद की है, ये साडे नाल बुद्धिजीवी भी जुड़नगे और माहर भी जुड़नगे, इस नूं लैके जिहड़ी है इक चर्चा करांगे, क्योंकि हर जगह की एक मर्यादा होंदी है, हर ऑफिस का एक डेकोरम होंदा है, हर धर्म के जिन्हें टैंपल्स ने उन्हां दी आपो अपने तरीके की मर्यादा है, तो मर्यादा नूं उलंघ कौन रहा है, कदे सिगटां बीड़ियां मिलदियां ने, कदे जरदे मिलदे है, औरत इक उत्थे परिक्रमा दे विच बह के बीड़ी पींदी नज़र आउंदी है, फिर किसी तो जरदा मिलदा है, जदों इन्हां चीज़ां की मनाही है बावजूद इहो जिहियां चीज़ां उत्थे क्यों कीतियां जांदियां ने। और जेकर कपड़िआं नूं लैके गल है, बहुत सारे साडे कोल इदां दे टैंपल्स ने कि जिथे औरतां दे जाण दी मनाही है। सो अज ये सारे विषय के उत्ते चर्चा करांगे, असल इहदा सच की उह तुहाडे सामने लैके आवांगे। मैं संगतों को दसना चाहता हाँ कि जो सोशल मीडिया से वायरल की गई आ, उस लड़की ने शर्ट पहनी हुई थी, तो मैं उसनू गुरु की मर्यादा बारे दसिया कि शरीर ढक के पूरा जाइदा, लत्तां नू ढक के जाइदा। हाँ जी सरदार जी, आपने गुड़िया नू अंदर जाने पे रोकिया, क्या कारण है? नहीं क्यों नहीं, इंडिया नहीं आए पंजाब। हरिमंदर साहब के हरेक का सत्कार है, मर्यादा पर मर्यादा सब तो अहम चीज़ है जो सानू हर एक संगत को रखनी चाहिए है। इसने? हाँ जी सरदार जी, आपने गुड़िया को अंदर जाने पर रोकया, क्या कारण है? क्यों नहीं इंडिया नहीं आए पंजाब। और मसला काफ़ी गरमाया, पूरा भखिया, ट्विटर के उत्ते ट्रेंडिंग दे विच है, फेसबुक के उत्ते वीडियोज़ काफ़ी वायरल हो रही ने, इस दे नाल पैरलर होर कुछ काफ़ी कुछ तरीके का चल रहा है। और इस सब के दरम्यान SGPC ने यह भी जिहड़ा अपने ऑफिशियल तौर के उत्ते माफ़ी भी मंगी है जेकर किसी के मन में ठेस पहुंची है, पर इस तो इलावा किहड़ियां गल्लां होर ध्यान देने योग वाली उन्होंने आखिया ने, एक बार वो भी सुनते हैं। पहला भी इस गल स्पष्ट कर देना चाहते हैं तो कर रहे हैं कि कोई भी दुनिया के किसी कोने किसी भी धर्म का किसी भी दिशा किसी भी जात संबंधित
कोई भी श्रद्धालु के तौर पर गुरु रामदास पातशाह दरबार च आता साढ़े लिए सत्कारयोग है, नतमस्तक है, वो चरणों में नमस्कार है। पिछले दिनों वापरिया घटनावां के तौर पर इत्थे एक जिम्मेवार जरा कि प्रबंधक नौजवान से उसने इस गल बारे जरूर उन्होंने नाल इस गल आरगू किया। मैं खुले दिल नाल एक जिम्मेवार होने के नाते जे किसी भी यात्रु के मन के उस दुर्व्यवहार की गल आई है तो उस गल ही मैं जनरल सैकटरी होने के नाते माफ़ी मंगदा। ये जनरल सकत्तर गुरचरण सिंह गरेवाल से जिन्होंने मुआफ़ी मंगी है। इस चर्चा दे विच आए हुए मेहमानों नाल तारुफ करवाता हुआ उन्होंने इस्तकबाल करांगे। इस चर्चा दे विच साढ़े मैनेजिंग एडिटर निमरत कौर जी रहणगे, तुहाडा स्वागत है। एस जी पी सी मैंबर किरणजोत कौर जी, तुहाडा भी इस चर्चा दे विच स्वागत है। विजय भारद्वाज जी जिहड़े कि आर एस एस के नाल संबंधित जथेबंदी के लीडर ने, तुहाडा स्वागत है इस चर्चा दे विच। सिख चिंतक बुद्धिजीवी विद्वान नौजवान साढ़े नाल मनप्रीत सिंह गौहर इस चर्चा दे विच जुड़े रहेंगे। जी ओ आया नू जनाब नमर जी, सब तो पहला ये सारा जो सिनेरियो वेख्या असी खबरां दी पुण छाण करदे आ कट वड हुंदी है, तो जो पहली ये तस्वीर सामने आई तो मन दे विच की ख्याल ते भाव आए? अरे मन उदास होया कि कभी सोचा नहीं सी कि दरबार साहब तो या किसी भी गुरु घर तो यहोजी गल आएगी। जे असी गुरदा खास करके दरबार साहब की जद बुनियाद रखी गई, चार दरवाजे आते ने, असी सारे हर पास्यो आते हाँ एक थान पर आ जाते हैं, एक बराबर हो जाते रब के अगे। हुण तुसी जात पात की गल चलो साढ़े तो कभी आ, पर जे असी इदा ही चलते रहे कल नू कभी असी एक बच्ची है 14-15 साल की है, उन्हू प्यार नाल भी समझाया जा सकता सीगा। उन्हें फ्रॉक पाई है, गोडियां हेठ आती है फ्रॉक, उस तो नीचे पजामी पाई है, अद्धी लत ढक गई। जे उस तो बाद इन्नी जी लत दिख रही है तो अज जिथे असी दुनिया कितने पहुँच गई है, और तुम योजना गल् करो कि लत्त ढंकिया हुई सी, जो अपने आप में स्पष्टीकरण दे के इस गल वल किया जाता है, यह बहुत बहुत ही होर भी गलत गल हैगी है। सब तो वड्डी गल सानू समझ आ, असी जो असी पहला भी असं बड़ी बारी कहते हैं कि जो असी गुरु घर जाते हैं स्पैशली दरबार साहब जाते हैं सानू डांगा नाल स्वागत होंदा हैगा, लाइन में चलो भेडा वाग सानू ट्रीट करते, असी रब अपने रब के घर आए हैं, अपने गुरु के घर आए हैं, सानू उत्थे प्यार सत्कार मिलना चाहिए, ताडा माहौल यहोजा होना चाहिए, तुसी रब के नाम में जुड़ जाओ, तुसी एक वातावरण ही कुछ होर होना चाहिए। उत्थे सानू डांगा वाले इत्थे ना खड़ो, इदा ना करो, हल्की जी चुन्नी खिसक गई तो उदा पै जाते हैं, तुसी ज़्यादा देर जे हूँ कितने मैं मत्था टेक रही हाँ तो मेरा मेरे दिल भरया होया, मैं मैं लगता मैं अपने पिता के घर आई हाँ तो मैं अपना दिल खोलना, मैं अपनी सारिया गल् कर ला, तो उत्थे आके मैं कोई डांग ना कहेगा कि जल्दी कर तेरे को टाइम खत्म हो गया। सो जिहड़ा ये ट्रेनिंग सेवादारा नूं दित्ती हुई है वो तो साड़ी अपनी संस्थावां की गलती है कि ये साड़ी बाणी नाल नहीं जुड़ती हैगी है। और जे असी रब की गल करिए, असी उस बाबे नानक के वारिस हाँ जिन्होंने कहा कि मक्का जाके अपने ये लड़ाई पा ली कि रब तो हर थां है, वो केड़ी थां है जिथे रब नहीं है, साढ़े अंदर रब है। सो इहोजिया गल्लां मैनू दुख दिंदियां क्योंकि असी तो इहो बचपन तो इहो कहा भी असी बड़े आधुनिक धर्म विच जन्मे आ, साड़ी सोच उन्नी खुली होनी चाहिए जो, और जो खास करके गैर सिख जिहड़ा आंदा है उहनू इहोजिहा अहसास होना चाहिए कि हाँ मैं ऐसी थां आया कि कमाल है, इहोजिहे लोग ने सबनों प्यार दिंदे, सबनों बराबर दिंदे, साढ़े नाल तुसी माड़ा करते हो सानू जो मर्जी कह लो, पर बाहरलिया सामने साड़ी इन्नी नीवी इमेज पेश करनी, मेरे ख्याल मैनू अज बड़ा मन उदास होया क्योंकि जो जी गल्लां असी देख रहे हां, तुसी सियासत दे वो एक फिकरा है उन्होंने पंजाब इंडिया इहो जी गल्लां, दिस इज आई एम सॉरी, मैनू अज बड़ा दुख होया, बहुत ज़्यादा ही दुख हो रहा जी। किरणजोत कौर ने एस जी पी सी मैंबर ने, मैं जरूर तुहाडे तों इह जानना समझना चाहूँगा कि जिहड़े शब्द उस सेवादार दे वल्लों कहे गए ते उस तो बाद जिहड़ा ये विवाद होया, ये जिहड़ा स्टिकर जिहड़ा लगाया गया सीगा फ्लैग का, मतलब इहदे विच तुहानूं किते इदां दी इंस्टीगेट करन वाली प्रवोक करन वाली कोई अपील नज़र आई, तुसीं की समझदे हो इहनूं? देखो मैं ये कहना चाहवांगी कि जिहड़ी कल वारदात हुई है जिहदी वीडियो वायरल हुई है ओदे विच एक लड़की ने अपने फेस दे उपर और ट्राई कलर दे दोनों पासे लाया होया है, जिस तरह आम क्रिकेट मैच हुंदा है या लोग वोटर ते जांदे जदों रिट्रीट सेरेमनी हुंदी है उस वेले एहो जिहा वो अपना अपनी भावनावां व्यक्त करन वास्ते कोई एहो जिहे
स्टिकर्स वगैरह लगाते हैं या तिरंगे वटेवर बनाते हैं, पर सानू ये याद रखना चाहिए कि दरबार साहब जिहड़ा है ये सिखां दा एक श्रद्धा दा स्थान, एक गुरद्वारा है और एक गुरद्वारे का अपना डेकोरम होंदा है और उस डेकोरम दे विच ये समझाण की जरूरत नहीं होंदी कि जो तुसी किते भी जांदे हो भावें तुसी किते मंदिर जाओ भावें जड़ियां होर धार्मिक स्थानां ते जाण वाले हन, और गुरद्वारे वास्ते विशेषकर असीं ये कहने आ कि लिबास जिहड़ा है वह सादा होना चाहिए। मैं इस स्कर्ट वाले झमेले विच भी नहीं जाना, मैनूं नहीं पता कि यह बाद दे विच उहने गल सेवादार ने कही है। पहली जिहड़ी वीडियो वायरल होई सी उहदे विच स्कर्ट की कोई गल नहीं सी, उहदे विच सिर्फ एक तिरंगे वाली गल सी जिन्हों एक बड़ा गलत रूप दिता गया, वो एक कम्यूनल जहा इशू बना दिता गया और मैं लगता है उस तो बैकफुट ते आके ते श्रोमणी कमेटी के जनरल सकत्तर ने उस संबंधी माफ़ी मंगी जे किसी दिया भावनावां नूं ठेस पहुंची है। सो ये इन्नी वगाड़न वाली गल नहीं सी जो कि वगाड़ी गई और जिस तरीके दे विच मीडिया दे विच सारी गल आई मैं समझती हूँ वो इन्नी उछालन वाली गल नहीं सी, बहुत मन भाग है जो कुछ होया। किरण जो जी एक एक गल जरूर समझना चाहूंगा इत्थे जो सारी पासे गल हो रही है कि एड्डी कोई वड्डी गल नहीं सीगी और जदों अजिहे सेवादार नूं शब्द भी बोलने कि तू बकवास ना कर इदां कर, उस तो बाद SGPC मैंबर वालों मुआफ़ी मंग लैना की दबाव की राजनीति दे संकेत ने? देखो मैं नहीं जानती कि किन हालातों के माफ़ी मंगी गई है, पर एक गल मैं जरूर कहना चाहवागी जी वीडियो वायरल हुई है वो जी बीबी है उन्हें पहले उन्होंने सेवादार नू किया भी क्या बकवास है, अगले ने उन्होंने ऑफेंसिवली ले लिया शब्दावली तो देखो जी आई है वो भी गलत हैगी है। सो कई बार मौके के उपर बंदा सोचता नहीं है, गलत शब्द वरते जाते नरमी गर्मी हो जाती है तो कोई इन्ना वधा चढ़ा के मैनू नहीं लगता कि यह करन वाली कोई भी गल हैगी मतलब कहने तो भाव भी सह सुभा मतलब निकली हुई गल है भी जिन्हों एक कम्यूनल दिशा दे दी गई है। ठीक है मैं इतने हाँ जी बिल्कुल जी जी विजय भारद्वाज जी ने जेडे कि साढ़े नाल इत्थे जुड़े हुए विजय जी ये मैटर नू जिस तरीके दे नाल नैशनल लैवल दे उत्ते पंजाब वर्सिस इंडिया दा रूप दिता गया है कि ठीक है ये सारा कुछ? देखो मैं तुसी मेरी इंट्रोडक्शन जिले कराई है भी क्या भी मैं RSS दा पर मैं RSS दी मेरे को कोई जिम्मेवारी नहीं है, मैं अंतरराष्ट्रीय हिंदू परिषद दा पंजाब दा मैं अध्यक्ष हाँ प्रेजिडेंट हाँ, पर जिहड़ी हुण इस वेले जिहड़ी मेन गल है वह गल हो रही सी जिहड़े ओपनिंग रिमार्क सीगे बड़े ही अच्छे तरीके नाल उन्होंने व्याख्या की भी किस चीज़ का मैनूं दुख है भी ये जिहड़ी घटना घटी है उहदे विच उन्होंने अपना दुख प्रकट किया। दूसरे पासे किरण जोत जी जिहड़ी गल करदे पए सीगे भी वह गल करदे पए सीगे भी किस तरीके दे नाल पहला बकवास किया गया उस तो बाद ये मामला वधिया, बकवास शब्द पहला इस्तेमाल नहीं किया गया, बकवास शब्द उसले इस्तेमाल किया गया जिसले उस जड़ा सेवादार सीगा उन्हें जिसले कहा भी ये पंजाब पंजाब है ये कोई भारत नहीं है तो वह लड़की के मूँह के विचों ये निकले भी की बकवास करता पाया, मतलब कि क्योंकि ये कोई भी नैशनलिस्ट जड़ा बंदा होएगा उसकी इस तरीके की एक पहले रिएक्शन एकदम निकलेगी। नंबर दो आ हूँ ही मैं देख रहा सीगा भी देखो बड़ी सुप्रीम संस्था है SGPC सिखां दी और दरबार साहब दुनिया दे विच सिखां दा तां चलो है ही है, दुनिया दे मेरे ख्याल च कोई ऐसा बंदा या धर्म नहीं है जड़ा कि सत्कार नहीं करदा और उत्थे दे जिहड़े अहुदेदार है वह किस तरीके दे नाल गल नूं तोड़ मोड़ के पेश करन दी कोशिश करदे पए आ और दूसरा अपने सेवादार दे कोलों भी झूठ बुलवाउंदे पए आ और आप ही झूठ बोलते पे है, वह किस तरीके दे नाल मैं उहदी तुहानू जानकारी दिना। गल जिहड़ा विवाद सीगा वह विवाद पंजाब और भारत का सीगा, इन्होंने विवाद की बनाता भी वह लड़की ने चलो जिहड़ा टैटू लगाया सीगा उहदा भी मेरे ख्याल दे विच कोई इस तरह का इशू नहीं होना चाहिए, कोई नहीं वह गैर मर्यादित कोई इस तरह की चीज़ नहीं सीगी जिहदी वजह नाल उहनू इन्ना भड़काऊ किया जाए, पर जिहड़ी इन्हां ने बाद च गल बनाती टैटू नू छड़ता उस तो बाद गल की बनाती भी लड़की स्कर्ट पा के आई हुई सी, असी भी लगातार क्योंकि असी उत्थे नहीं सीगे लगातार असी वीडियो देखते पे हैं
वीडियो दे विच लड़की सी छोटी उम्र की लड़की है उन्हें लंबी फराक पाई हुई है और पाई हुई है जिवें आपां दरबार साहब च जाने किसी गुरुद्वारे जाने आपां गुरुद्वारा साहब दे विच जाने आपां ते राह दे विच पैरां नूं धोण वास्ते पानी थानी उपर निकल के जाना पैंदा तद भी बंदा अपनी पजामी नूं अपनी सलवार नूं अपनी पेंट नूं थोड़ा जिहा उच्चा कर लैंदा उन्नी कुच्ची उहदी पजामी सीगी पर उहदा इदां विवाद बनाता भी लत्तां नंगियां सीगियां मैं अज भी एक पोस्ट पाई सीगी उहदे विच मैं दस्सिया सीगा कि 1997 दे विच जिले महाराणी विक्टोरिया अपने इत्थे दरबार साहब दे विच आई सीगी उसले इन्हां नूं किसी भी एस जी पीसी दे बंदे ने उसले तां अपने प्रकाश सिंह बादल भी नाल सीगे किसी नूं भी मर्यादा दी ओह नहीं नजर आई उसले ओह विक्टोरिया ने दस्ताने भी पाए हुए सीगे उन्हें सिर ते हैट भी पाया होया सीगा और पैरां दे विच उन्हें जराबां भी पाईयां सीगियां और उन्हें स्कर्ट पाई हुई सीगी ओह स्कर्ट जिहड़ी सीगी ओह प्रॉपर स्कर्ट ਉਹ ਸਕਰਟ ਸੀਗੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਲੱਤਾਂ ਲੱਤਾਂ ਨੰਗੀਆਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਇਹ ਲੜਕੀ ਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਨੰਗੀਆਂ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਸਲੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹੂੰਗਾ ਵੀ ਹਿੰਦੂ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਇਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਰੋਧ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਲਗਾਤਾਰ ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਦਿਖਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਹੈ ਲਗਾਤਾਰ ਬਿਆਨ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬਿਆਨ ਕਰਦੀ ਆ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਕਦੀ ਇਹ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਕਦੀ ਉਹ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਨਸਿਕਤਾ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਦਿਮਾਗੀ ਤੌਰ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਇਹ ਨੀਚੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਤੀਕਰ ਪਹੁੰਚਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਜੀ ਔਰ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੇਵਾਦਾਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰਿਐਕਟ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਦਾ ਕਮੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਲੈਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਵਾਪਰਿਆ ਇਹ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਦਾ ਖਿਆਲ ਸੀਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਕਿ ਇਹ ਗਲਤ ਹੋਇਆ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਜੀ ਜੀ ਦੇਖੋ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਵਿਦਵਾਨ ਨਹੀਂ ਬਸ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਉਹ ਸਰਬ ਸਾਂਝੀਵਾਲ ਦਾ ਤੇ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉੱਥੇ ਰੂਲਸ ਐਂਡ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਓਨੇ ਹੀ ਰੂਲਸ ਐਂਡ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨ ਬਾਕੀ ਮਜ਼ਹਬਾਂ ਦੇ ਲਈ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਏਡੀ ਵੱਡੇ ਕੋਈ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਇਸ਼ੂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਉੱਥੇ ਜੇਕਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਲਈ ਆਦਰ ਭਾਵਨਾ ਤੇ ਮਰਿਆਦਾ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਮ ਪਿਆਰ ਤੇ ਸਾਂਝੀਵਾਲਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਟਿੱਪਣੀ ਜਾਂ ਅਬਿਊਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਵਰਡ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਸਥਾਨ ਦੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਨੂੰ ਕੋਈ ਠੇਸ ਪਹੁੰਚੇ ਮੈਂ ਬਸ ਇੰਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਿਮਰਤ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕਮੈਂਟਸ ਸੁਣੇ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ ਪਰ ਜੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਗੱਲ ਸਮਝ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮਰਿਆਦਾ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਜਿਹੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਜਾਣ ਦੀ ਮਨਾਹੀ ਹੈ ਜੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਦੂਸਰੇ ਫਿਰਕੇ ਦੀ ਔਰਤ ਉਸ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋਏਗੀ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਵਿਵਾਦ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਕਿਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਰੰਗਤ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਸਿਆਸੀ ਪੁੱਠ ਚੜ੍ਹੇਗੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਧਾਰਮਿਕ ਅਸਥਾਨ ਜਿਹੜੇ ਜਿੱਦਾਂ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਬੀਂਗ ਏ ਸਿੱਖ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਮੌਜ ਮਸਤੀ ਮਨੋਰੰਜਨ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾਂਦੇ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮਤਲਬ ਕ੍ਰਿਕਟ ਸਟੇਡੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਗਏ ਜਾਂ ਵੈਸੇ ਕਿਤੇ ਚਲੇ ਗਏ ਜਿੱਥੇ ਮਤਲਬ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਉਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਮੱਥਿਆਂ 'ਤੇ ਮੂੰਹਾਂ 'ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਦੇਖੋ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਉਹਨੇ ਫਲੈਗ ਕਿਉਂ ਲਾਇਆ ਸੀਗਾ ਪੇਂਟਡ ਸੀ ਜੇ ਟੈਟੂ ਕਰਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਦੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਲੋਕ ਫੇਸ 'ਤੇ ਟੈਟੂ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਐਂਡ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵੀ ਮਹਾਰਾਣੀ ਜਦ ਆਈ ਸੀਗੀ ਅਲਿਜ਼ਬੈਥ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਸਕਰਟ ਪਾਈ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਹਰੇਕ ਲਈ ਵੱਖਰਾ ਰਵੱਈਆ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਜੇ ਕੋਈ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਕਿ ਸੰਧੂਰ ਲਾਇਆ ਜੀ ਬਿੰਦੀ ਲਾਈ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁੜੀ ਵਿਆਹ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਇਹਨੇ ਸਾਦੇ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਪਾਏ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਬੋਲੋ ਕਿ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਨੂੰ ਇਹੀ ਸਾਡਾ ਜੋ ਸਾਡੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਨੇ ਉਹ ਰਿਪ੍ਰਜੈਂਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਸਭ ਨੂੰ ਕਿ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਇਓ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਇਓ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਬੱਚੇ 15 ਸਾਲ ਦੀ ਬੱਚੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬੋਲੋ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਉਹਨੇ ਮੈਂ ਉਸ ਕੁੜੀ ਦੇ ਬਿਹੇਵੀਅਰ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਟਿੱਪਣੀ ਕਰਾਂਗੀ ਬੱਚੀ ਹੈ ਪਰ ਉਹਦੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੇ ਬੱਚਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵਰਡ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਗਲਤ ਵਰਡ 'ਤੇ
उत्ते बात आंदे सेवादार क्योंकि वह साढ़े सानू एज अ धर्म रिप्रजेंट कर रहा है सो उन्हों का की फर्क से बोलते बच्चे यह ठीक नहीं है तुम मूँह धो लो मैं तुम्हें दिखा दिना इतों मूँह धो के अंदर आ जाओ साढ़े इतने अलाउड नहीं है कि ना बच्ची ने बुरा जो बच्ची फिर बुरा कर दी या गल कर दी तो गल आती यह कहना तू बाहर निकल जा तू अंदर नहीं आ सकती हाँ तुम उन्हें तू तड़ा के ना गल करनी यह गलत हैगी है तुम बुद्धिस्ट टेंपल जाओ जे थाईलैंड जाओ तो उत्थे तुहानू या किसी भी कंट्री विद बुद्धिस्ट टैंपल जाओ उत्थे नहीं अलाउड हैगा की कहिंदे ने बड़े प्यार नाल लिखे होंदा हाथ जोड़ के कहिंदे ने कि प्लीज़ साढ़े इत्थे मर्यादा है हैगी है तो तुसी इदा अंदर नहीं आ सकते या कि इत्थे थावां तुहानू एक थां दे दिंदे तुसी इत्थे कपड़े बदल लो तुसी जे तुहाडे कोल पैंट हैगीआं किराए ते दे दिंदे तुसी इत्थों साडा लैके पा लो ते बाद चुक लेना सो जे तुसी मर्यादा उहो जी रखनी है कि हाँ भी तुसी मेकअप बिंदी कुछ नहीं लाना सब कुछ उतारना है तो ठीक है तुसी उत्थे उहनू क्लैरिटी दे दो बट तुहाडा मूड तो नहीं आ सकता ना कि अज साडी मर्यादा है कहिंदी है कि तुसी मूँह ते टैटू जिहड़ा बनाया उह गुरुद्वारे नहीं जा सकदा हैगा पेंटिड है परमानेंट है तुसी कित्थे कित्थे जाओगे जो तुसी ऐसी चीज़ से वध रहे हो मैं सिर्फ इरा इहो कहना मतलब असी अपने नूं डिफेंड करदे रहांगे जी हाँ अज मैं जे गलती गई है तो गलती सियासत दी साडी जो असी इन्नी देर दे बोलदे हां कि तुसी जिहड़ी नफरत समाज च फैला रहे हो उहदा असर देखो कि एक 15 साल दी बच्ची किहो जी लैंग्वेज बोल रही है वो एक अपने तो व्डे 35-40 साल के इंसान ने उन्होंने किदा गल कर रही है भावें राष्ट्र प्रेम च करे या जिदा भी करे मैं तो कभी हिम्मत ना करा मैं 50 साल से भी हो जा मैं 60 की वजह मैं ही बोलूँगी वीर जी तुम कि गल कर रहे हो मैं सानू गालां पैंदियां सोशल मीडिया से इहो कहिंदे वीर जी तुम कि गल कर रहे हो गाल ना कढ़ो सो जो बच्ची दे विच हंकार है जो उहदी लैंग्वेज गलत है मैं उहदे पेरेंट्स नूं जरूर कहांगी तुसीं देखो कि तुहाडा बच्चा भावें कि तुसीं कैमरा ते कर रहे हो बट ये साडी समाज की आदत पड़ गई है हर एक नूं गालां करनियां सोशल मीडिया ने सानूं खराब करता है किसी हालत कि असीं किस लहजे नाल गल करनी हैगी है किस तरह गल करनी है प्यार नाल बट सानूं अज सब तो ज़्यादा फिक्र यह होनी चाहिए है कि साढ़े सेवादार ने गलती करिए असी हर एक दे घर नूं जाके हर एक नूं नहीं कह सकते हर सियासतदान नूं नहीं बदल सकते इत्थे जब साडे कोल जिहड़े बंदियां ने गुरु दे घर आना है उहनां दा सेवा करनी है उह सेवादार अपनी बाणी तो दूर कितना जा सकता है इत्थे जे SGPC कहिंदी हाँ साडे कोल कुताई हुई है साडे जिहड़े सेवादार है उहनां दा बिहेवियर ठीक नहीं है क्या तुसीं सानूं सुनाउण चल जाओ कि तुहाडी मर्यादा ठीक नहीं है तुसीं सादे कपड़े पा के आओ भी तुसीं VIP लाइनां भी तुसीं करांदे हैगे हो SGPC VIP लाइन इह तां गलत काम तुसीं आप सारे करदे पए हैगे हो आप तुसीं VIP लाइनां विच जांदे हो तुहाडे लई वक्खरियां चीज़ां आउंदियां प्रॉब्लम साड़ी है कि अज जिहड़ी उत्थे लोग बैठे ने जो अपने आप नूं धार्मिक आगू कहिंदे ने उह सियासत खेड़दे पए ने सियासत दे नाम विच कदी उह सेंटर दे अगेंस्ट हो जांदे है उहो लैंग्वेज सारिआं च आ रही है सो जो उत्थे बाणी नाल जुड़े उह मैनूं नज़र नहीं आउंदा सानूं नज़र नहीं आउंदा सो दैट इज़ द बिगेस्ट प्रॉब्लम जिहड़ी मैनूं लगदा है किरनजोत जी जिस तरीके दे नाल इह डिस्क्रिमिनेशन दी गल सामने आ रही है कि मर्यादा दे नाम दे उत्ते वक्खो वक्खरी पॉलिसी क्यों हुंदी है जिवें एलिजाबैथ की एग्जाम्पल की गल की गई है लाइन जी डिफरेंट होने की गल की गई है इस लैके की कहोगे SGPC के जो सिस्टम है जो प्रशासन है देखो मर्यादा तो जी सिख मर्यादा है वह ना किसी के आख्या बदलनी है तो ना किसी जो गैर सिख है इंटरप्रैट कर जरूरत है क्योंकि ये किसी गैर सिख का कोई मतलब नहीं है कि सिख मर्यादा की है की नहीं है की असं मनना की नहीं मनना नन ऑफ देयर बिजनेस बाकी मैं ये गल कहना चाहवागी जे तुसी क्वीन एलिजबेथ का हवाला दे रहे हो तो उस वक्त दे जड़ी रिलीजियस लीडरशिप सी टौड़ा साहब उस वेले प्रधान सी उन्होंने उस वेले जो डिसीजन लिया सी वो मर्यादा दे उल्ट नहीं सी क्योंकि एक तो क्वीन फुली कवर्ड हैगी सी और उस वेले जो उहदे वास्ते डिसीजन लैके और जो कार्रवाई हुई सी वो शायद उस वेले पब्लिक डोमेन विच नहीं आई पर उहदे विच असी उहनू एग्जाम्पल लैके ते इह हुण जिहड़ा इंसीडेंट होया इन्हां दोवां चीज़ां नू कंपेयर नहीं कर सकदे गल जिथे तक आंदी है कि तुसीं सेवादार दी ट्रेनिंग दी उह मन्नण दे विच आंदा है कि इंडिविजुअल्स हो सकदे
साढ़े माझे दे विच आम तौर पर जो बाहरों लोग आते हैं वो कहते हैं कि तो तुसी लोग बड़े लड़ाके हो, तुहाडी बोली तो ही इंज लगता कि जिवें लड़दे पए हो। सो माझे की जिहड़ी बोली है उहदे विच एक सर्टन रुखापन है और यह मैं मनन नूं तैयार हाँ कि सानू उस नूं टोन डाउन करन दी जरूरत है, उहनू सिखाण दी जरूरत है कि पबलिक डीलिंग किस तरह की जाए और किवें होनी चाहीदी है, इहदे विच जरूर कमी रही है। बाकी जिहड़ा इशू सादगी दा, सादगी दे विच तुसी चूड़ा लै आओ, तुसी उहदे विच नवीं व्याई लै आओ, संदूर लै आओ, इह तां बड़ियां इररेलेवेंट जिहियां गल्लां। सादगी मतलब है यू शुड बी प्रॉपरली कवर्ड। ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵਿਆਹੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਸ ਰਿਹਾ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਟਾਇਰ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜਾ ਨਾ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ ਕਵਰਡ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਕਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਜਿੰਨੇ ਕੱਪੜੇ ਸਾਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਖਾਈਏ ਮਨ ਭਾਂਦਾ ਤੇ ਲਾਈਏ ਜੱਗ ਭਾਂਦਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਜੱਗ ਭਾਂਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਿਸੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤੀ ਇਹਨਾਂ ਡਿਟੇਲਸ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤਾਂ ਬੇਸਿਕ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ੂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਇਸ਼ੂ ਜਿਹੜਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਮਿਊਨਲਾਈਜ਼ ਹੋਇਆ ਡੇਂਜਰਸ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਿੱਖ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੈਗੇ ਨੇ ਔਰ ਸੈਂਟਰ ਨੇ ਐਡਰੈਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਨਾ ਬੋਲੋ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਾ ਬੋਲੋ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾਂਗੇ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਭਾਖੜਾ ਡੈਮ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਲੈ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ SYL ਦਾ ਲੈ ਲਓ, ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਲੈ ਲਓ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਸਲੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲਾਂਗੇ। ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਦੋਸਤੀ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਸਟੇਟ ਦੇ ਹੱਕ ਲੈਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਗੈਰ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ, ਸਿਰਫ ਸਿੱਖ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਧਾਰਮਿਕ ਮਸਲਾ ਉਹਨੂੰ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਨਾਲ ਨਾ ਜੋੜੋ ਤਾਂ ਬਿਹਤਰ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ। ਜਦੋਂ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਇੱਥੋਂ ਮੈਮਰੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਬੜਾ ਅੱਛੇ ਰਿਵਿਊਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਪਰ ਜੇ ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੋਈ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਡਿਬੇਟਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸਲ 'ਚ ਹੋਇਆ ਕੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਇੰਟਰਪ੍ਰੀਟੇਸ਼ਨ ਹੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਗੱਲ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਠਰਮਾ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮਰਿਆਦਾ ਇਸ਼ੂਸ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੋਲੋਂ ਨਾ ਹੀ ਸਲਾਮਾਂ ਲਓ ਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦੀ ਹਾਂ ਬਿਹਤਰ ਹੋਏਗਾ। ਇਹ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ ਕੀ ਔਰ ਫੋਲੋ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ 'ਚ। ਠੀਕ ਹੈ ਭਾਰਦਵਾਜ ਜੀ, ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਮਰਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਦੇਖੇ ਦੂਸਰੇ ਧਰਮ ਦੇ ਜਦੋਂ ਦੁਆਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਧਰਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦੇ ਆ ਕਿ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਾ ਹੋ ਜੀ। ਮੈਂ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇੱਕ ਦੋ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਕਿ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਦੇ ਜਦੋਂ ਐਕਟਰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਐਕਟਰੈਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਸੂਟ ਪਾਇਆ ਵੇਖਿਆ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੋਈ ਰਿਜਿਡ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸੂਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇੱਕ ਘਰ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ, ਜਿਹੜੀ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਪਬਲਿਕਲੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਡਾਇਲੋਗ ਕਰਨਾ, ਕਿਵੇਂ ਵਿਚਰਨਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਵੇਂ ਆਚਰਣ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਗੱਲ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਪਲਾਨਿੰਗ ਹੈ, ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਸੁੱਚ ਨੱਪ ਲਿਆ ਅਤੇ ਸਿੱਧਾ ਜਾ ਕੇ ਤੂੰ ਤੜਾਕ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬਕਵਾਸ ਨਾ ਕਰ, ਅਤੇ ਅੱਗੋਂ ਫਿਰ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈ ਗਈ, ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿ ਪਤਾ ਆ ਜਾਵੇ, ਮੈਂ ਗਲਤ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਉਸ ਕੁੜੀ ਦੇ ਫਾਦਰ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਬੇਟਾ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ, ਜਦੋਂ ਵੱਡੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਲਗਾਤਾਰ ਬੋਲਦੀ ਗਈ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਉਮਰ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਹਵਾਲਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਉਹ ਉੱਥੇ ਪਬਲਿਕਲੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਕਸਰ ਅਜਿਹੇ ਮਾਹੌਲ 'ਚ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਜੇ ਦੋ ਜਵਾਕ ਲੜ ਪੈਂਦੇ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਦੇ ਦੇ ਥੱਪੜ ਮਾਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ, ਭਾਵੇਂ ਗਲਤੀ ਦੂਜੇ ਦੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਸੋ ਕਾਲਡ ਮਾਡਰਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹਿਮਤ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਲੜਕੀ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤੇ ਬਕਵਾਸ ਵਾਲੇ, ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ, ਉਮਰ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸ਼ਬਦ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨ ਦੀ। ਮਗਰ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿਰਨ ਜੋਤ ਜੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਗੈਰ ਸਿੱਖ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਸਲਾਮਾਂ ਦੇਣ ਦਾ, ਕਿਉਂ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ? ਅਸੀਂ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਦੇਖੋ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀ SGPC ਦਾ ਪੂਰਾ ਹੱਕ ਹੈ ਜੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕ੍ਰਿਟੀਸਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ, ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਨੂੰ ਟੁਕੜੇ ਟੁਕੜੇ ਕਰਨਾ, ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣਾ। SGPC ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਨਾਮ, ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਚੁੱਕਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰਬੰਧ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ
ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋਗੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਬਿਲਕੁਲ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਸੁਣਾਉਣਾ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਹ ਕਿਰਨਜੋਤ ਜੀ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਗੈਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ, ਮੈਂ 300 ਸਾਲਾ ਯਾਤਰਾ ਸੀਗੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ 300 ਸਾਲਾ ਇਹਦਾ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਯਾਤਰਾ ਸਜਣਾ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਯਾਤਰਾ ਵਿਸ਼ਵ ਹਿੰਦੂ ਪਰਿਸ਼ਦ ਵੱਲੋਂ ਪਟਨਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੀ ਸੀ, ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਸੀ ਚੱਕਰ ਮਾਰਦੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਅੰਬਾਲੇ ਤੋਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਯਾਤਰਾ ਸੀਗੀ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਮੈਂ ਸੀਗਾ, ਅੰਬਾਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਾਰੀ ਯਾਤਰਾ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੀ ਸੀਗੀ। ਅਸੀਂ ਉਹ ਯਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਕਈ ਸੰਤ ਜਿਹੜੇ ਭਗਵਾਧਾਰੀ ਸੰਤ ਸੀਗੇ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਯਾਤਰਾ ਸੀਗੀ, ਛੋਟਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ। ਉਸ ਯਾਤਰਾ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਨਾਲ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਉੱਥੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬਦਸਲੂਕੀ, ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਉੱਥੇ ਦੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਬਦਸਲੂਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਗਵਾਧਾਰੀ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ, ਉੱਥੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸੰਸਥਾ ਅੰਦਰ ਇਹਨੂੰ ਚਲਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਕਿਉਂ ਨਫ਼ਰਤ ਪੈਦਾ ਕਰਦੀ ਪਈ। ਮੈਂ ਦੇਖੋ ਹਿੰਦੂ ਔਰ ਮੁਸਲਿਮ ਹਿੰਦੂ ਔਰ ਸਿੱਖ ਦਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਸਥਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ SGPC ਹੈ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਇੱਕ ਵਿਤਕਰਾ ਪੈਦਾ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਵਿਜੇ ਜੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਵੈਸੇ ਕਿਰਨਜੋਤ ਜੀ ਦੇਣਗੇ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਵੀ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਆਹ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦਿੱਤਾ, ਮੈਂ ਆਪ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੀ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਕਦੇ ਇਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਮੈਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਾਂ, ਕੋਈ ਅਥਾਰਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੋਰ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਸਪੋਟ ਗਿਆ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਦਾ ਮਾਣ ਵਧਾਉਂਦੇ ਆ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਕਈ ਬੰਦਾ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਕਿਸੇ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੈਨਾਤ ਹੁੰਦਾ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਓਵਰ ਟਾਈਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੋਵੇ, ਬੋਲ ਕਬੋਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸਾਡੇ 'ਚ ਵੀ ਇੰਨੀ ਹਲੀਮੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਠੰਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪਾਉਣਾ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਆਹ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੋਟ ਕੀਤੀ, ਉੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਸਿਗਰਟ ਬੀੜੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਪੈਸ਼ਲ, ਕਿ ਇਹ ਖਾ ਕੇ ਆਉਣਾ ਜਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਸਖ਼ਤ ਮਨਾਹੀ ਹੈ। ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਤਲਾਸ਼ੀ ਲਈ ਗਈ ਅਤੇ ਲੋਕ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਲਿਜਾਣੋਂ ਹਟਦੇ, ਉੱਥੇ ਨਾਲ ਪਏ ਟੋਕਰੇ ਭਰ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ। ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਰੋਕੋ ਉਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਅਭਿਆਨ ਚਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜੀ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਤਲਾਸ਼ੀ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਜੀ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੈਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਲਿਖ ਕੇ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਮੰਨਣੀ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਬੋਲ ਕਬੋਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਇਹਦਾ ਹੁਣ ਕੀ ਅਰਥ ਕੱਢੀਏ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਮਨਾਹੀ ਹੈ ਉਹ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਜਾਣੇ ਅਣਜਾਣੇ ਚਲੀ ਵੀ ਗਈ ਹੈ, ਜਿੱਦਾਂ ਭੈਣ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਆਪਣੇ, ਮੈਨੂੰ ਨਾਮ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਕਿਰਨਜੋਤ ਜੀ ਨਿਮਰਤ ਜੀ ਸਾਡੇ ਮੈਨੇਜਿੰਗ ਡਾਇਰੈਕਟਰ, ਨਿਮਰਤ ਜੀ ਤਾਂ ਨਿਮਰਤ ਜੀ ਨੇ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ, ਨਿਮਰਤ ਜੀ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹਲੀਮੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਆਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਛੱਡ ਕੇ ਆਓ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਇੱਥੇ ਤੀਕਰ ਹੀ ਗੱਲ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਵੀ ਹਾਂ ਜੀ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹਦੇ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਲੰਮਾ ਪਾ ਕੇ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣੇ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਹੈ, ਮੈਂ 1999 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਬੋਲਿਆ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਦੇਖਦਾ ਪਿਆ SGPC ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਵੱਈਆ, ਉਹ ਰਵੱਈਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਖਾਸ ਕਰ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਤੀ ਨਹੀਂ, ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਰਵੱਈਆ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਨਫ਼ਰਤ ਵਾਲਾ ਰਵੱਈਆ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਮਨ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ। ਕਿਰਨਜੋਤ ਜੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲੈਣਾ ਇਹ ਗੱਲ, ਕਿਰਨਜੋਤ ਜੀ ਲੱਗ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਹਕੀਕਤ, ਜਿਵੇਂ ਵਿਜੇ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਨਫ਼ਰਤ ਵਾਲਾ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਰਵੱਈਆ ਹੈ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਦੋ ਮਿੰਟ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਦੇ ਦਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਹਿੰਦੂ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹ ਹਿੰਦੂ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਭਾਰਤ ਦਾ ਸਾਹ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਨਾ, ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਇਹ ਟਵਿਸਟ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕਹਿ ਕੇ ਹਟੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਰਨ ਜੀ, ਹੁਣੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਕੇ ਹਟੇ ਹੋ ਜੀ, ਗੈਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਖਲ ਦੇਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਗੈਰ ਸਿੱਖ ਹੈ। ਮਰਿਆਦਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮਰਿਆਦਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਿਆਦਾ ਦੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ,
सिख रहत मर्यादा की गल कर रही हूँ और मैं दोबारा उही गल करांगी, जेड़ी सिख रहत मर्यादा है जेड़ी सिखा वास्ते है वह सिखा ने इंटरप्रेट करनी है, ओदी इंटरप्रेटेशन सानू किसे गैर सिख तो नहीं लोड, और इनू तुसी हिंदू सिख वाला ट्विस्ट ना दियो। और जे तुहाडी जानकारी वास्ते श्रोमणी कमेटी दे विच सिर्फ तुसी मैनू नहीं पता केड़े प्रोग्राम की गल कर रहे हो, पर मैनू मेरे मनन च नहीं आ रहा कि इस तरह कोई साधुआं का कोई जथा आया होए और श्रोमणी कमेटी के जिहड़े सेवादार हैं उन्होंने बदसलूकी की होए, ये मेरे मनन च नहीं आ रहा क्योंकि मैं देखा कि अपने निमरत जी कोई गल कहनी चाहते इतने कोई गल ऐड करनी चाहते हैं। जिथे मर्यादा की गल आती ओबियसली धार्मिक आगू ही करेंगे, बट मेरा फिर दोबारा तो यह कहना है कि कितने लिखा हुआ है कि तुसी सूट पाए हो ता ही तुसी गुरुद्वारे जाते हो, जो कहना है तो तुसी कहो फिर खुल के भी सूट पाना है तुसी मुँह ते चलो बिंदी ते नहीं पहुँचे अज कल नूं पहुँचे भी ना होप करते हैं, बट जे टैटू उतारना है बच्ची नूं हलीमी ना कहना चाहिए। दूजी गल जिहड़ी इंटरप्रिटेशन अज हो रही है उत्थे उन्होंने क्या बड़ी उदा कि असी आप करांगे, पर तुसी नाल ए वी उन्होंने कहता कि भी क्वीन लई उन्होंने वखरा कीता वी आई पी दा साडी मर्जी जिन्हों असी करांगे। सो मैं सिर्फ इन्ना कह रही हाँ अज सवाल साडे ते है, हुण मैनू नहीं पता मैनू भी तुसी गैर सिख दी कैटेगरी च पा दोगे बिकॉज हर एक दी इंटरप्रिटेशन इन्नी टाइट हो जा रही हैगी है, तो मेरा सिर्फ इन्ना कहना है कि जिहड़ी असी इंटरप्रिटेशन करदे हाँ कि वह गुरबाणी दे मुताबिक हैगी है कि वह सोच रिफलैक्ट करती जी सारे गुरुआं ने सानू दिती है कि उस तो रिफलैक्ट करती है, जे साडे विच निम्रता हलीमी सबर सहज नहीं है कि असी यू नो कि असी ठीक कर रहे हाँ कि उस तो जब असी वी आई पी लाइन बनाती तो ओबियसली फर्क तो पेगा। तो दूजी जी गल जी सियासीकरण हो रहा है दोनों पास हो रहा है, मैं नहीं कह रही कि सिर्फ एस जी पी सी वालों हो रहा अकाली दल वालों हो रहा, हर एक पार्टी वालों हो रहा है हिंदुत्व का जोड़ा इन्ना ज़्यादा तुम कर रहे हो भी फर्क पै रहा है। असी उस दौर चो आए हाँ जब 84 चंडीगढ़ में साढ़े घर के बहर निशान लग गए थे, सानू बचाने वाले साढ़े हिंदू नेबर से, उन्होंने सानू अपनी छत तो बिठा के मैंने याद असी सात इन्ने मतलब आई रिमैंबर हाँ 7-8 साल के सी तो इन्नी जी पोटली च मम्मी ने जिन्ना भी सिका घर में बन लिया तो सारी रात छुप के उत्ते बैठे कि जब तुम यहोजियां नफरत फैला दोगे जेड़े तुम वी आई पी सैक्शन वाले हो तो सिक्योरिटी लंघ जाओगे वो तो बच जाएंगे, जो आम साढ़े प्यार से कि वह बरकरार रह पाएगा जो यहोजियां गल्ला करते हैं। और दोनों पास उस बच्ची के माँ बाप को भी सोचना पेगा कि भी जे वो किसी सेवादार नाल गल कर रही है कि यह गल करने का तरीका ठीक सीगा, जे वो वीडियो की गल करते हैं पहले उन्होंने किया फिर उन्होंने वीडियो बना के रिकॉर्ड करने की कोशिश की, ये साढ़े विजिलेंटिज्म आ गया, हर बंदा क्रांतिकारी नफरत की क्रांति करता पे बराबरी की क्रांति नहीं कर रहा। सो मेरा अज दूजा नू ब्लेम करना बड़ा सौखा है बट सानू अपने आप नू अज जरूर बतौरे सिख मैनू अज अफसोस हो रहा है, मैं कोई मैनू सिख मने ना परने उत्ते जाके रब नू ही जवाब देना ते मैं उम्मीद करती हाँ कि वह मैनू सिख दा खिताब देंगे क्योंकि मैं बड़ी कोशिश की अपने वालों गुरुआं दी दित्ती सिक्ख्या ते चलण दी, अगे बहुत सफर अजे होर भी हैगा पर बतौरे सिख जो मैं अपने आप नू मनदी हाँ मैनू अज अफसोस हो रहा है कि कोई आया गुरु घर विच उस गुरु घर विच जिसकी नींव साडे गुरु ने रखी है वो बहुत ही साडा साडे बस सब कुछ है दरबार साहब, जे उत्थे आके किसी ना बदसलूकी हुई है किसी 15 साल की बच्ची ना बदसलूकी हुई है तो कोई सफाई देने का साडा बनता ही नहीं है, सानू सिर्फ यही वो कहना है कि हाँ साडे विच कोई कमजोरी है, तो जे असी इन्नी हलीमी नाल कहिंदे कि हाँ साडे विच कमजोरी है उसते कोई कुछ बच्ची ते इल्जाम ना लांदे ना उहदे कपड़िया की गल्ला करते ना किसी होर चीज़ कर कि हाँ साडे वेलों कमजोरी हुई है तो गल उत्थे ही खत्म हो जाती असी, और जिहड़े सोशल मीडिया से बाहर बैठे हो तो मतलब तुहानू पता ही है ऑलरेडी पंजाब च उन्होंने की माहौल बनाया, बट ये सियासीकरण है ये साडे विच वंडा पावेगा और भुगतना तुहानू मैनू पवेगा VIPs नूं नहीं भुगतना पेगा। बिल्कुल मैं किरणजोत जी तुहाडे कोल आऊंगा पर उस तो पहला ना मेरे जहन च एक सवाल आ रहा है मैं जिहड़ा कि विजय भारद्वाज साहब नूं इस वेले पुछना चाहुंदा, बहुत सारे इंसीडेंट हुंदे आ बहुत सारियां गल्लां हुंदियां ने कई धार्मिक स्थानां नूं लैके हुंदियां ने ते उत्थों दे लोकां नूं पता लगता उह शहर दे नूं पता लग जांदा जां उत्थों दे चगिरदे ही पता लगता है, पर गल यह है कि दरबार साहब की पिछले मैं कुछ सालों तो गल कर रहा काइंडली मेरी गल नूं ना सहजे लियो कोई इदां दी गल नहीं है, मतलब इनू ट्रॉल कौन करता है ये ट्रेंड दे विच किवें आ जाती है ये चीज़ा ये हाइप किवें इन्हां नूं क्रिएट हो जाती है कोई
कोई एक्टिव विंग बैठा स्पेशली इन चीजा नू देखण दे लई? नहीं, मैं थोड़ी थोड़ी जी ना मेरी गल दा अगर किरण जोत जी बुरा ना मनन, मैं इन्होंने एक ना गल दसदा पिया कि यह कद तो पंजाब दे विच दरबार साहब दे विच जां एसजीपीसी से कद शुरू हो गया। अपने ज्ञानी हरप्रीत सिंह जी है जिहड़े कि अकाल तख्त दे एक्टिंग जथेदार है, इन्होंने जद तो इन्होंने इस्लाम का और इस्लाम के उत्ते पीएचडी करनी शुरू करती है, इस्लाम नू गुरु ग्रंथ साहब के नाल जोड़ के पटियाले तो पीएचडी कर देते हैं। इन्होंने लगातार मुसलमाना नू इत्थे बड़े वधिया तरीके नाल दिखाना, इन्हां दीआं महानता दसनियां। नंबर दो, जिस तरह तुसीं देखिया होगा कैनेडा दे विच इंग्लैंड दे विच जिस तरीके दे नाल उत्थे बेअदबी हुई, अपनी इहदी तिरंगे झंडे नू उतारिया गया, अंबैसी तों उतारिया गया, जगह जगह दे तंगे तिरंगे झंडे नू, मैं नहीं कहिंदा भी हर सिख माड़ा है, पर जिहड़े सिखां ने ओह तिरंगे झंडे नू सड़कां दे पैरां विच रोल के ਉਹਦਾ ਬੇਅਦਬੀ ਕੀਤੀ, ਉਹਦਾ ਨਿਰਾਦਰ ਕੀਤਾ, ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਸੁਪਰੀਮ ਬੋਡੀ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਗੱਲ, ਇਹ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਬੈਸੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰਲੇ ਫੋਰਨ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿਰੰਗੇ ਝੰਡੇ ਦਾ ਅਪਮਾਨ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਗਏ ਹੋ, ਇਸੇ ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਗਏ ਹੋ, ਸਿਆਸੀਕਰਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਧਰਮ ਨੂੰ ਨੀਵਾਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਤੇ ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ। ਹਰ ਸਿੱਖ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਚੰਗਾ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਗਲਤ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਨਫ਼ਰਤ ਕਿਸੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਹਿੰਦੂ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵਾਸਤੇ ਹੈ। ਵੱਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨਫ਼ਰਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਪ੍ਰਤੀ ਨਫ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਚਲੋ ਬਈਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ, ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿਰਨਜੋਤ ਜੀ, ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਦੇਰੀ ਹੋਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਬੜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ, ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਭੁੱਲ ਵੀ ਨਾ ਜਾਵਾਂ, ਪਰ ਵਿਜੇ ਜੀ ਇੱਕ ਨਾ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਗੱਲ ਪੁੱਛਦਾ, ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਾਲਸੇ ਦੇ ਝੰਡੇ ਦਾ ਟੈਟੂ ਖਣਵਾ ਕੇ ਜਾਂ ਪੇਂਟ ਕਰਵਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉੱਥੋਂ ਜਦੋਂ ਮਾਹੌਲ ਬਣੇਗਾ ਅਤੇ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਕੀ ਕੀ ਪੁੱਠ ਦਿੱਤੀ ਜਾਊਗੀ? ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮਨਾਹੀ ਹੋਏਗੀ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਟੈਟੂ ਲਗਾਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਬੜੇ ਬੱਚੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਟੈਟੂ ਲਗਾਉਂਦੇ ਭਰੇ ਪਏ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਜੇਕਰ ਇਹ ਪ੍ਰਚਲਨ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਤਾਂ ਐਕਟ ਦਾ ਰਿਐਕਟ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਹੁਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਝੰਡਾ, ਜਿਹੜਾ ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਝੰਡਾ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਤਾਂ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਪਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਕਿ ਉਹ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦਾ ਝੰਡਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦਾ ਝੰਡਾ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਆ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੂ ਲੀਡਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਇਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦਾ ਸਥਾਨ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ। ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕਿਰਾਏ ਦੇ ਮਕਾਨ ਤੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਦੋਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਬੋਲਦਾ? ਆ ਇੱਕ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨ ਪੜਦਾ ਫਿਰਦਾ ਬਾਬਾ ਚੰਗੇ ਰੁਪਈਏ ਛਾਪ ਰਿਹਾ, ਭਰਾ ਬਾਹਰ ਉੱਥੇ ਸਟੈਂਡ ਦਾ ਠੇਕਾ ਲਈ ਬੈਠਿਆ, ਉਹਨੇ ਉੱਥੇ ਧਰਮ ਦਾ ਠੇਕਾ ਲੈ ਲਿਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦੋ ਮਿੰਟ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦਾ ਸਥਾਨ ਬਣਾ ਦੂੰਗਾ। ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਕਿਸੇ ਧਾਰਮਿਕ ਬੰਦੇ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਤੁਸੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਾ ਕਰੋ ਵੀ ਠੇਕਾ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਦਾ ਪਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਪਿਆ ਆ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਸ਼ੀਸ਼ਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੂੰਹ ਦੇਖਦਾ ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਚੱਲਦੀਆਂ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਾ ਕਰੋ, ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਰਦਾ, ਅਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹਨੂੰ ਕਰੀਏ? ਨੰਬਰ ਦੋ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਦੱਸਦਾ ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਝੰਡਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਭੇਜ ਦਾਂਗਾ ਕਿਰਨਜੋਤ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ ਭੇਜ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨੀ ਵੀਡੀਓ ਭੇਜ ਦਿੰਦਾ, ਵੀਡੀਓ ਸੇਵ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਲਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ, ਆ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਹਾਂ ਚਲੋ ਚਾਹੀਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਪਰ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਇਹ ਹੈ ਖਾਲਸੇ ਦੇ ਝੰਡੇ ਦੀ ਔਰ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਝੰਡੇ ਦੀ ਸਭ ਨੂੰ ਬੜੀ ਪਛਾਣ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਝੰਡਾ ਨਾ, ਖਾਲਸੇ ਦੇ ਝੰਡੇ ਦੀ ਸਾਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਝੰਡੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਖਾਲਸਾ ਦਾ ਝੰਡਾ ਨਾ ਕੋਈ ਉੱਤੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦਾ ਝੰਡਾ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਵੀਟਸ ਭੇਜਾਂਗਾ ਜਦੋਂ ਜਿੱਥੇ ਖਾਲਸੇ ਦੇ ਝੰਡੇ ਨੂੰ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਲਿਖ ਕੇ ਟਵੀਟ ਕੀਤੇ ਹੋਏ।
नैशनैलिटी यह है पर जदों तो भारद्वाज जी नैशनैलिटी का पर्टिकुलर एक पाठ पढ़ाया जाने लग पे है मेनू मेरे समझ तो बाहर है भी यह की है क्योंकि एक गल है कि जी मर्यादा की गल हूँ मैं उत्थे गल लैके आनी चाहना एक गल मैं किरणजोत जी की गल सहमत हाँ शायद तुहानू गलत लगे कि मर्यादा तो उही बंदा बनाऊगा जिहदा घर है किरणजोत जी के घर जाके मेरी मर्यादा नहीं चलनी मेरे रूल रेगुलेशन नहीं चलने पाकिस्तान दे विच जाके साडे नहीं चलने पाकिस्तानियों के आके घर साडे च आके उन्होंने नहीं चलने है अपने घर दे विच अपनी ही मर्यादा चलती है और सानू सारे दी मर्यादा का सत्कार भी करना चाहिए किरणजोत जी काफ़ी देर तो तुहाडी गल पेंडिंग पई सी काइंडली कंप्लीट कर लो जी मैं गल करना चाहवांगी जिहड़ा विजय जी कर रहे सी कि हिंदू प्रति जे ये समझ देन के साडे मन विच कुछ है तो ये गलत है एहो जी कोई गल नहीं है सो और मेरी गल नूं इस तरह जिहड़ा इंटरप्रेट भी किया गया वह भी गलत किया गया मैं कोई भी हिंदू पर्टिकुलर दे कॉन्टेक्सट विच गल नहीं की मैं अमृत जी ने भी कहना चाहवांगी जदों तुसी रहत मर्यादा की गल करते हो तो मेरी बेनती है जिहड़ी अकाल तख्त साहब तो प्रवानित रहत मर्यादा है उहदी एक कॉपी जरूर मंगवा के पढ़ लो और उहदी व्याख्या वास्ते दो किताबां भी छपियां होईयां मेरी रिक्वेस्ट है तुसी उह जरूर पढ़ो ताकि तुहानूं इह पता लगे कि जिहड़ी पंथक शब्दावली ते पंथक सोच है उह उहदे विचों किस तरह इमर्ज हुंदी है और इहदे विच की हैगा है जिहड़ी तुसी वी आई पी लाइनज़ वाली गल की हुण दरबार साहब दीआं जिहड़ीआं वी आई पी लाइनज़ हन उह महदूद हन बजुर्गां वास्ते बच्चियां वास्ते और यकीनन जदों आंदे हन कुछ लोग उहनां नूं फैसिलिटेट जरूर किया जाता हैगा पर यह अजिहा नहीं है कि यह व्यक्ति विशेष ही फैसिलिटेट होंगे ये वो आम आदमी भी फैसिलिटेट होंगे जिहड़े अपने छोटे छोटे बच्चों नाल परिवारों नाल जाते हैं सो वो पहले वाला समा नहीं है जिस तरह जो तुसी कह रहे हो सही है कुछ साल पहले बिल्कुल इस तरह से पर हुण कुछ सालों तो ये जिहड़ियां चीज़ां बदल चुकियां हुई हैं सो मेरी ये बेनती है कि जिस मुद्दे दे आपां गल कर रहे हैं आप उस मुद्दे तो गल्लां कल करदे करदे तुसी देखो खालिस्तान ते झंडे हिंदुस्तान दे झंडे ते किथे किथे पहुंच गए हैं सो मैनूं लगदा साडी प्रॉब्लम ही यह हैगी है कि कोई गुरुद्वारे दे बाहर एक गल हुई है तो असी उन्हूं फिर खालिस्तान ते उन्हूं पाकिस्तान ते फिर झंडे इंडिया दे ते फलाने टमकाने ये क्यों बाकी जे तुसी कहो कि श्रोमणी कमेटी का काम सिर्फ गुरुद्वारियां दा प्रबंध है तो मेरी बेनती है एक किताब पढ़ लो जिहड़ा श्रोमणी कमेटी का 50 साल का इतिहास है प्री पार्टीशन वेले सिखा ने की करना है की फैसले वो सारे श्रोमणी कमेटी के जनरल हाउस विच होए जे सिख पार्टीशन नहीं चाहते से भी यह भी श्रोमणी कमेटी के जनरल हाउस का फैसला है जे सिखा ने सिख स्टेट की गल की यह भी श्रोमणी कमेटी के जनरल हाउस का फैसला है सो श्रोमणी कमेटी ने की करना है नहीं करना यह इन्हों का दायरा है आप गल उत्थे तक सीमित रखिए गुरुद्वारे जिहड़ा आया जे वह शरदा के नाल आया उसकी शरदा नूं ठेस पहुंची है तो साडे प्रबंध विच उस दा हल वास्ते जरूर चाहिए है ट्रेनिंग चाहिए है मैं सहमत है इस गल दे नाल कि बोलबाणी दे विच तब्दीली जे दे नाल बहुत कुछ बदल जाता है सानू बता एग्रेसिव होने की लोड़ नहीं होंगी और उस ट्रेनिंग की जरूरत है तो असं बार बार कहते भी हाँ कि वह ट्रेनिंग दी जाए बाकी जिहड़ा ये इशू वध्या है इशू वध्या भी उस 15 साल बच्ची दे कोलों ही है जिन्हें ये वीडियो पा के इनू एक सिखा बदनाम करन दी या इत्थे दे प्रबंध नू बदनाम करन वास्ते सोशल मीडिया से वीडियो पाई जे उन्हें सोशल मीडिया से वीडियो ना पा के एक कंप्लेंट की होंगी श्रोमणी कमेटी के प्रधान के मेरे नाल इंज होया तो यकीन मनो ना इन्ना रौला पैना सी और इस मसले का हल भी जड़ा उस बच्ची की उसके परिवार की तसली दे नाल होना सी सो ये सारा कुछ जड़ा इनू जान बुझ के उबालिया गया और जिस तरीके दे नाल हुण असी डिबेट कर रहे हैं मैं समझती हूँ असी भी उसे दा हिस्सा ही हाँ असी भी बगैर मतलब इस गल नू तूल दे रहे हैं जिहड़ी गल उत्थे खत्म हो जानी चाहीदी सी तो मैनूं लगता है कि सानू इनू बेहतर एक माहौल दे वास्ते स्वागत करते हैं नमरत जी मैं लगता इतने तो जवाब जरूर देना बनता जिहड़ी किताब की गल हुई है मैं पढ़ांगी होर मैं की कह सकती हाँ बट मैं जिहड़ा वड्डा मुद्दा भारद्वाज जी ने चुकिया है कि भी उन्होंने महसूस होंदा कि हिंदुआं नाल चलो एक गल है कि भी हाँ
जो सिख मर्यादा दे मसले ने वो सिख आप ही सॉल्व करेंगे। जिथे प्रसैप्शन की गल आती है, मैं भारद्वाज जी ने कहती यात्रावा कड़ियाँ तुम भाईचारे की गल की हैगी है, तुसी आवाज़ चुकी कि सिखां नू NCERT की किताबों में सैपरेटिस्ट वांग पेश किया जाता पे है। अज पंजाब का पानी घट रहा हैगा, पाकिस्तान नू वाधू पानी जा रहा हैगा, जब पंजाब अजे तो मैं रायपेरियन राइट से आँदी नहीं, तुसी पंजाब विच रहिंदे हो तुहानू ए नहीं ख्याल आता कि भी हाँ असीं अपनी आवाज़ चुके कही कि जिहड़ा साडा पानी जिहड़ा भारत का पंजाब का बनता है वो बारे असीं गल चुकीए। दविंदर पाल सिंह भुल्लर किन्नी देर तो जेल बैठे हुए ने, उन्हां दी मानसिक स्थिति ठीक नहीं हैगी है, मनुखी अधिकारां तहत उन्हां नूं छड़ देना चाहिदा हैगा, नहीं छड़िया जा रहा, इन्ने जख्म हंडाए ने सिख कौम ने, उस तो बावजूद असीं कहिंदे हां असीं सिख स्टेट का हिस्सा हाँ, असीं भारत स्टेट का हिस्सा हाँ, क्योंकि साढ़े अपनियां ने आज़ादी की जंग में सारी भारत वध कुर्बानियां दित्तियां, देश नूं आज़ाद करवाया हैगा, साडा हक है अपने सेंटर नूं केंद्र नूं कहना कि साडे नाल पंजाब नाल सिखां नाल साडी वक्री पहचान होनी चाहिए, साडी वक्री एक्ट होनी चाहिए, कानून दायरे साडा जड़ा होना हर चीज़ होनी चाहिए है, उस नूं हक मंगण नूं सानू तुसी आतंकवादी या खालिस्तानी या वक्फवाद मंगण दी गल हो जाती है कि है तो जिहड़ा तुसी जिहड़ा है विरोध वध जांदा है, किरण जोजी जी वध जांदा है, वध क्यों जांदा है क्योंकि जिहड़ा जिवें हिंदू प्रसीव कर रहे हैं कि सिख उन्हां दे खिलाफ ने, पर सिखां दे ते जख्म असल ने, तुसीं सिर्फ प्रसीव कर रहे हो कि तुहानूं प्यार नाल स्वागत नहीं होया, और असीं आप ही मनदे हां कि साडी गलती, असीं तां फिर भी प्यार नाल हलीमी नाल नम्रता नाल पेश आवांगे, पर जिथे स्टेट कानून पंजाब नाल सिखां नाल धोखा कर रही है, गलत कर रही है, उहदा ते बड़े हकां दे बारे गल करन दी लोड़ है, उत्थे भी तुहानूं आवाज़ चुकन की लोड़ है, जे तुसीं भाईचारा मेनटेन करना है तुसीं प्लीज़ यह समझो इन्हां जख्मां के बावजूद असीं कह रहे हैं असीं हिंदुस्तान का हिस्सा तो असीं अजे भी अदालतों में जाके अपनी लड़ाई लड़ांगे। इत्थे जे तुसीं उस प्रसैप्शन उस चोट नूं समझते हुए अपनी प्रसैप्शन तुसीं फिर मतलब समझने की कोशिश करो तो फिर समझो कि किन्नी दर्द के बावजूद असीं कह रहे हैं कि हाँ साडी गलती असीं फिर सुधारांगे, तुसीं की करोगे इहदे बारे? बिल्कुल इतें भारद्वाज जी अखीर दे विच मैं तुहाडा कमेंट चाहना, ये गल कहिंदा होया कि उस तो बाद मैं कोई क्लोजिंग रिमार्क्स नहीं देने। अजकल मैं गल महसूस करदा हुंदा डिबेट करदे हुए कई सालों तो कर रहा कि डिबेट खत्म होने तो बाद क्लोजिंग रिमार्क्स ना दो, उस चर्चा च बैठे हुए बंदिया दे सामने दो कि असी एक उह जी नैशनैलिटी का पाठ पढ़ीए। मैं वो एक एग्जाम्पल नाल गल कंप्लीट कर देना कंक्लूड कर देना, जदों महात्मा गांधी की कॉल ते रोल्ड एक्ट के खिलाफ जदों अमृतसर दे विच एक विरोध प्रदर्शन किया जाना सी, रोल्ड एक्ट असी सारी जानते हैं जिस दे तहत ना अपील ना दलील ना वकील, उहदा जदों उहदी मुखालफत करनी सी उदों किहड़े बंदे मूहरे खड़े सीगे, एक नाम मैं शायद भुल रहा, एक ना सी डॉक्टर सत्यपाल रे ते दूसरे एक मुस्लिम आगू सीगे, वो दोवां दी जोड़ी ने उसनू लीड किया, हालांकि एक गल कही भी गई कि आपां इहनू हले रोक लईए, पर उस तो बाद जो कुछ होया जलियांवाला बाग मैसकेर होया ते उहदे विच साडा सारिआं दा सांझा लहू डुल्लिया, उस साने सारिआं ने अपने पिंडे ते उत्ते जख्म हंडाए, उहदे विच कदे नहीं हुंदा कि उस सिखां दा मैसकेर, उत्थे कहा जांदा कि पंजाबीआं दा। सो आपां अजिही नैशनैलिटी का पाठ पढ़ीए तां जो कि सारे कट्ठे रल मिल के रहीए कि ना एक दूसरे के प्रति असी यह देखिए कि साडे नाल ये विरोध कर रहे हैं साडे नाल ये नफरत कर रहे हैं। बाकी तुहाडी लास्ट गल मैं तुहाडी लूंगा। नहीं मैं सिर्फ थोड़ी जी गल कहूँगा क्योंकि जिदा नवनीत जी ने गल कही है कि सानू जिहड़े असी करदे पए हैं भाईचारे की गल करदे पए हैं असी करदे पए हैं ये काम जिहड़ा है पानी का या होर किसी चीज़ का मसला ये पोलीटल पार्टिया का पोलीटल पार्टियां कर दी असी अपने तरीके दे नाल दूसरा करते हैं। पर मेरी एक होर रिक्वेस्ट है तुसी ये देखो भी पंजाब का हिंदू कितना संयम के नाल बैठा होया 1980 के और 90 के दशक के खालिस्तान के नाँ के उत्ते पंजाबी हिंदुओं का 35,000 हिंदुओं के कतल हो गए और अज तक किसी ने आवाज नहीं चकी किसी भी पोलीटल पार्टी ने नहीं किसी अखबार ने नहीं कोई SIT नहीं बैठी भी हाँ भी वह कि बंदे से भी वह बंद मुआवजे मिले या नहीं मिले भी वह बंदे कौन से जेडे 35,000 हिंदू पंजाब चो बर्बाद करते उत्ते कोई बोलन वास्ते राजी नहीं है। तुसी एडा वड्डा जिगरा देखो हिंदुआ का पंजाब के हिंदुआ का भी असी अगर
ਅਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਆਪਣਾ ਜਿਗਰਾ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਭ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਤੰਕਵਾਦ ਫੈਲਾਇਆ ਸੀਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਤੰਕਵਾਦੀ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲੀ ਹੈ ਉਹ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਉਹਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਖੀਰ 'ਚ ਹੀ ਗੱਲ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਕਾਤਲ ਕੌਣ ਸੀ, ਉਹ ਕਤਲ ਕਿਉਂ ਹੋਏ ਅਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਕਾਤਲ ਕੌਣ ਸੀ, ਅਤੇ ਗਿਣਤੀ ਸਰਕਾਰੀ ਰਿਕਾਰਡ 'ਚ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਕਿਉਂ ਦਿਖਾਈ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਰਿਕਾਰਡ ਨੂੰ ਪਛਾਣਦੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜੇ ਖੁਦ ਅਣਪਛਾਤੇ ਹੋ ਗਏ ਖਾਲੜਾ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਗੱਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਡਾਂਗਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਵੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਭਾਈਚਾਰਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਸਾਨੂੰ ਗੱਲ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ NSA ਦੇ ਤਹਿਤ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਕਾਰਵਾਈ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਗੱਲਾਂ ਉਦੋਂ ਕਰਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਵੈਰ ਵਿਰੋਧ ਕੱਢ ਕੇ ਮਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੌਖਲੇ ਸੰਸੇ ਜਿਹੜੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਹੀ ਵਸਾਏ ਹੋਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮੰਚ 'ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਸ ਮੁੱਲਵਾਨ ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੱਕ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਤੰਦ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋਏਗੀ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਮਾਂ ਕੱਢਿਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ, ਧੰਨਵਾਦ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਦੀ ਸਪੋਕਸਮੈਨ ਡਿਬੇਟ 'ਚ ਅੱਜ ਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਭਲਕੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵਿਸ਼ੇ ਨਾਲ ਰੂਬਰੂ ਹੋਵਾਂਗਾ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਧਾਲੀਵਾਲ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।